हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग। अभी सुबह का 10:30 बज रहा है। सो मेरे दोनों बेबीज़ का थोड़ा कफ़ है, ज़्यादा सीरियस नहीं है। कफ़ है थोड़ा, रात को ज़्यादातर खांसते हैं, इसलिए अभी सुबह डॉक्टर को दिखाने के लिए लेके जा रहे हैं दोनों बेबीज़ को, क्योंकि बेबीज़ के मैटर में जल्दी से जल्दी डॉक्टर को दिखाना ही अच्छा होता है। तो चलो इधर चलते। इधर में दोनों बेबीज़ को रेडी कर दिया। अक्षिता को ज़्यादा कफ है, रात पर अच्छे से सो नहीं पाई क्योंकि इसका आइस रेड है कफ की वजह से। आयुष को थोड़ा कम है तो आयुष को भी लेके जाएंगे, क्योंकि एक साथ अक्षिता को दिखाने के टाइम उसको भी दिखाते हैं। उसको ज़्यादा नहीं है, फिर भी बच्चे को जल्दी से दिखाना ही अच्छा होता है, इसलिए दोनों को रेडी करवा दिया। इधर ये दोनों खेल रहे हैं, हम लोग गाड़ी के भी वेट कर रहे हैं। गाड़ी आने में थोड़ा लेट है, इसलिए इसको बिठा के दोनों को खेलो बोल के थोड़ा खेल रहे हैं। ये दोनों को बैठती रहती है, इसको देखो हर वक्त उछल कूद करते रहता है। पता नहीं ऐसा क्यों होता है, लड़का लोग ज़्यादा क्यों उछलते रहते और लड़के लोग शांति से क्यों रहते हैं, पता नहीं। देखो इन दोनों को देख के आप समझ पाओगे। कभी कभी प्यार करेगा, कभी कभी मारेगा, कभी कभी धक्का देगा। इसका तो क्या है पता नहीं। पिन्यो पिन्यो पिन्यो। तो हम लोग पहुंच गए डॉक्टर के पास। इधर आके देखा भीड़ थोड़ा कम है, पहले तो बहुत भीड़ होता था इधर, अभी थोड़ा कम है, तो हमारा नंबर भी जल्दी से आएगा। डॉक्टर को दिखाया, डॉक्टर ने बोला नेबुलाइजेशन देने के लिए। नेबुलाइजेशन देने से बेबीज़ का अंदर का जो कफ है वो गलता है, इसलिए बेबी भी अच्छे से ब्रीदिंग ले सकती है। नहीं तो मुंह से ब्रीथ करती है ना, इसलिए थोड़ा प्रॉब्लम होता है। तो नेबुलाइजेशन देने से अच्छा होता है बेबीज़ का, इसलिए आयुष को भी बोल रहा है उसके पापा तुम्हारा भी टर्न आने वाला है, तो वो बहुत डर रहा है इन सब चीज़ों से, वो बहुत डरता है। डॉक्टर दिखाना हो गया, सब कुछ हो गया। अभी देखो ये अंदर से थोड़ा रिलैक्स फील कर रही है, इसलिए हंस रही है। अभी चलो घर चलते हैं। तो हम लोग पहुँच चुके हैं, अभी खाना खा के बेबी को भी दवाई खिलाना है। सो मैं अपना ब्लॉग यहीं पे एंड करती हूँ। आज ज़्यादा कुछ खास नहीं है, मेरा मन भी थोड़ा अच्छा नहीं है बेबीज़ को लेके, इसलिए मैं अपना ब्लॉग यहीं पे एंड करती हूँ। मेरे वीडियो को लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना मेरे चैनल को। टिल देन बाय बाय, फिर मिलेंगे।